दौरान हमल अगर खांसी हो तो क्या करें? सबसे पहले आप गर्म पानी उबाल के उसकी भाप लें। उसके अलावा नमक के गरारे करें गर्म पानी में डाल के, और गर्म जो है वो आप लिक्विड लें, जैसे कि चाय की शक्ल में, कॉफ़ी की शक्ल में, जौहर जुशांदा की शक्ल में लें। और उसके अलावा जो है अगर घर में नेबुलाइज़र मशीन मौजूद है तो उससे भाप लें, और शहद का इस्तेमाल लाजमी करें। चाय के साथ भी कर सकते हैं, वैसे भी आप नीम गर्म करके 1 चम्मच शहद का शाम को ले लें तो उससे बहुत हद तक बेहतरी आ जाती है। और अगर इन तमाम जो है रेमिडीज से आप बेहतर ना हो तो फिर आप गायनाकोलॉजिस्ट से, डॉक्टर से रब्ता करें।